जा जा जा। बैटरी का कितना दिन का वारंटी है? 1 साल रहता है, लेकिन इतना जल्दी खराब नहीं होता। 2-3 साल का 2-3 साल चलेगा। तो इसमें भी कुछ ब्रांड वगैरह है कि नहीं है? सब चाइना माल है? लिखे ना है वो तो चाइना बाटा ही है क्या? दिखा रहा है। कैलकुलेशन का चीज है। 30 रुपया लीटर पेट्रोल। हैंडल घुमा दे। सीधा कर, और सीधा कर। ना सर के एक्स्ट्रा पैसा होना सब सोनारे के पॉकेट में चल जाएंगे। हम तो नहीं ले, हमारे लिए सस्ता हो पेट्रोल है, बहुत सस्ता। अरे बाबू, हाँ बैठ जा तो चेहरा भी बढ़िया हो। दूर में चल रही नहीं लो अपन पावर दिखाएगा ना कि बैटरी का? हाँ। तो ऑन करिए तो क्या बता है? ऑन करने के बाद साइकिल चलेगा। तो पहले ऑन करना पड़ेगा। ऑन करना पड़ता है। यहाँ ये कितना किया है? इसमें दिखाएगा कितना अच्छी बैटरी है। गेट के नीचे वाइट नहीं होता नीचे। सब आदमी डीजल पेट्रोल हल्ला कर रहा है, ये अपना जुगाड़ निकाल लिया। ये अपना जुगाड़ ठीक निकाल लिया है। धीरे धीरे